of our youth. Besides that, Startup India and Startup. बात हुई इस साल क्या होता है इस साल अगर मान लीजिए लगभग 10-11% बजट बढ़ता है यानी पिछले साल 45 लाख करोड़ खर्च की बात थी इस बार 50 लाख करोड़ खर्च की बात है फिर आमदनी वो बताएंगी सरकार कि इतना हमको खर्च करना है इन चीजों इतनी हमारी आमदनी होनी है बेटू वो हो गया। ये मेरा गोलू पापा है, ये गोलू पापा, ये बेटा मेरा बेटा मेरा बेटा मेरा बेटा मेरा प्यारा प्यारा बेटा, एकदम लल्ला लल्ला बेटा, एकदम लल्ला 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 लल्ला, एकदम प्यारा प्यारा बेटा है मेरा। ये सोना वाला बेटा है मेरा, सोना वाला बेटा है मेरा, ये सोना वाला बेटा है मेरा, सोना वाला बेटा है मेरा। क्या बदमाश चिढ़ा रहे हो मेरे को, चिढ़ा रहे हो? ए ए ए ए ए ठीक है, अभी प्यार कर दो बेटू बेटू, बोलो बेटू बेटू। ए ए ए ए ए बेटू, अच्छा बेटू बोल दो, बेटू बेटू ए ओए बेटू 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 कोई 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 करो कोई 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 करो पापा, कोई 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 करो पापा, कोई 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 करो। 16 triple ITs, 7 IAs. So far, PM Karma Yojana provides end-to-end support to artisans and craftspeople engaged in 18 streams. The schemes for empowerment of disabled and transgender persons बेटू बोलो पापा, बेटू of our government to बेटू leave no one behind. बेटू समझाने की कोशिश तो कर रहा है। बोलो बोलो जो आप सरल भाषा में समझाने की कोशिश बेटू दिखाई दिए हैं, जरा उनके पास चलते बेटू हैं और उनसे जानने की बेटू कोशिश करते हैं वो क्या उम्मीदें लगा रहे हैं। बेटू पापा बेटू बोलो बेटू बेटू ए ए बेटू बेटू ए ए ए ए बेटू करोड़ रुपए बेटू ये अनुमान था यानी 18 लाख करोड़ रुपए बेटू 18 लाख करोड़ बेटू रुपए में 15 लाख करोड़ रुपए बेटू सरकार उधार लेगी बेटू और बाकी जो है बेटू वो कई और तरीकों से जुटाए जाते हैं जैसे बेटू जो बचत योजनाओं में लोग डालते हैं उससे वो भी सरकार इस्तेमाल करती है जब आप डालते हैं तो उसके कुछ साल बाद आपको देना होता है वापस हो सरकार पैसा इस्तेमाल करती है। हो तो ये 45 लाख करोड़ का खर्चा था, हो 27 लाख करोड़ की आय 18 लाख करोड़